डाली उसके टखने पर लगे मॉनिटर में फंस गई, जिससे उसके दोनों पैर मशीन में खींच गए। और भले ही उसके सहकर्मी पास ही थे, उनके कानों की सुरक्षा ने उसकी चीखों को दबा दिया। उसने अपनी जान बचाने के लिए संघर्ष किया, जब तक किसी ने आखिरकार उसे देखा और बाहर खींच लिया। लेकिन तब तक उसके पैर पहले ही कट चुके थे। उसके सहकर्मियों ने खून बहने से रोकने के लिए उसके कटे हुए पैरों पर रस्सी बांध दी। अस्पताल ले जाते समय उसका दिल रुक गया और उसे 15 पिंट खून की जरूरत पड़ी, लेकिन किसी तरह वह बच गया और अब भी अपने पैरों के बिना सक्रिय जीवन जीता है।